साथियों नमस्कार, एक बार फिर आपके बीच डॉक्टर जितेंद्र कुमार, फार्मासिस्ट ट्रेनिंग मास्टर। साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे शरबत ikseer-E-suaal। साथियों ये हमारे पास यूनानी रेमेडी है, यूनानी मेडिसिन है। सदर लैबोरेटरीज फार्मास्यूटिकल कंपनी है एक, साथियों वो इसको बनाती है। जो भी मतलब इसका कंपोजिशन है वो यूनानी पद्धति के बेस पे इसका जो है फार्मेशन किया गया है। तो साथियों ये सदर लैबोरेटरीज शरबत ikseer-E-suaal ये एक यूनानी कंपोजिशन है जो कि प्रोवाइड क्विक रिलीफ फ्रॉम ड्राई एज वेल एज परसिस्टेंट कफ। जो ड्राई खांसी होती है, परसिस्टेंट कफ जो हो जाता है, उसमें इसका जो है बहुत ही अच्छा उपयोग है। एंड चेस्ट कंजेशन हो जाता है, जैसे सर्दियों में जो है क्या होता है कि जुकाम होता है, खांसी आती है और शरीर में मतलब चेस्ट में जो है जकड़न हो जाती है, उसके लिए बहुत ही अच्छी ये जो है यूनानी मेडिसिन है। एंड ब्रीथलेसनेस क्या होता है कि फेफड़ों में अंदर जो है बहुत नमी भर जाती है, ठंडक लग जाती है, और क्या होता है कि उससे जो है सांस लेने में तकलीफ होती है, उस समस्या को भी ये दूर करता है। और लंग वीकनेस जिनके होते हैं उसमें भी इसका बहुत अच्छा उपयोग है। एंड कॉमन कोल्ड जैसे हो जाता है, मौसम चेंज है, जैसे सर्दी हो जाती है, सर्दी से क्या होता है आज सर्दी के मौसम में जो है बहुत जल्दी जो है ठंडक लग जाती है। एंड कोल्ड कोरिजा उसमें भी बहुत अच्छा उपयोग है। और शोर थ्राट हो जाता है, गले में जो है ठंडक लग के खराश हो जाती है और जो है खांसी आने लगती है, शोर थ्राट हो जाता है, उसमें भी बहुत हेल्पफुल है। एंड हेल्प्स टू एक्सपेक्टोरेंट टू थिक टी स्पूटम। और जो बलगम जो है जमा होता है और बहुत मतलब थिक हो जाता है, हार्ड हो जाता है, गाढ़ा हो जाता है, उसको पतला करके अंदर से निकाल लेता है। तो इट इज बेनिफिशियल इन परसिस्ट कोल्ड एंड प्रोवाइड प्रोटेक्शन टू द रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट। और ये क्या करता है, प्रोटेक्शन जो है रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट को पहुंचाता है, साथ ही साथ क्या करता है साथियों, ये जो है खांसी से जो है निजात दिलाता है। एंड इट इज आल्सो इफेक्टिव इन इनिशियल स्टेज ऑफ अस्थमा। जैसे जिसको भी सांस लेने की दिक्कत होती है या अस्थमैटिक टाइप के लक्षण आने लगते हैं, उसमें बहुत ही एक कारगर दवाई है। और साथ ही साथ क्या होता है, हीमोफाइटोसिस में जो है इसका बहुत ही अच्छा उपयोग है। एंड निमोनिया जिनको हो जाता है, जिनको हम ये कह सकते हैं निमोनिटाइज मतलब जहाँ पे सूजन आ जाती है फेफड़ों में और निमोनिया बहुत जल्दी होता है, उसमें भी बहुत अच्छी उपयोग की ये दवा है। तो साथियों तो डिस्क्रिप्शन की बात हो गई, यूज की बात करेंगे साथियों। इसके ikseer-E-suaal जो है किसमें इसका उपयोग है, तो यूजेस की बात करेंगे। जो इसके इंडिकेशन है, इफेक्टिव रिलीफ अगेंस्ट परसिस्टिंग कफ एंड हेल्पफुल फॉर ब्रीथलेसनेस और एंड हेल्प अगेंस्ट द चेस्ट कंजेशन। और कैसी भी जकड़ी खांसी हो, सर्दी लगी हुई हो, उसको जो है कंजेशन से जो है निजात दिलाने के लिए ये दवा बहुत ही उपयोगी है। एंड इफेक्टिव रिलीफ अगेंस्ट कॉमन कोल्ड, कफ एंड कोरिजा एंड इफेक्टिव एक्सपेक्टोरेंट ऑफ थिक स्पुटम। और ये क्या होता है, स्पुटम को जो है एक्सपेल कर देता है, शरीर से बाहर कर देता है। तो साथियों बहुत ही अच्छी ये दवा है। साथियों इसकी डोजेस की बात करेंगे साथियों, एडल्ट में जो है 10 to 20 ml, मतलब कि 2 से 4 जो घर में जो है स्पून इस्तेमाल होता है, टी स्पून होता है, 2 से 4 चम्मच एक बार में इसको जो है दिन में ट्वाइस ए डे, दिन में 2 बार जो है, या ट्राइस ए डे, दिन में 2 या 3 बार, मतलब जैसे कम समस्या है तो 2 बार लेंगे, अदरवाइज दिन में 3 बार उपयोग करेंगे विद द हेल्प ऑफ ल्यूक वार्म वाटर। और क्या होगा, गुनगुना पानी के साथ 1 कप पानी लेंगे और उसमें जो है उसको ऐड कर लेंगे, तब इसको लेंगे, बहुत ही फायदेमंद है। तो कहने का मतलब है 10 to 20 ml जो है फॉर एडल्ट, ट्राइस ए डे और ट्वाइस ए डे। और बच्चों में जो है साथियों 5 से 7 ml, 5 ml मतलब कि 1 चम्मच या फिर 1.5 चम्मच, मतलब दिन में 2 बार ल्यूक वार्म वाटर के साथ इसको दिया जाता है। साथियों इसकी स्ट्रेंथ की बात करेंगे तो ये 100 ml में भी अवेलेबल है, 200 ml में। साथियों जो हमारे पास सिरप है ये 100 ml है साथियों, इसकी MRP 66 रुपीज़ है साथियों, और 200 ml आती है वो 100 रुपीज़ की आती है। साथियों ये स्टोर इन ए कूल एंड ड्राई प्लेस में रखा जाता है। साथियों साइड इफेक्ट की बात करेंगे तो इसमें ऐसा कोई साइड इफेक्ट यूनानी दवाई में नहीं है, लेकिन खाली पेट लेने से कभी कभी जो है वोमिटिंग होने के चांस होते हैं, तो इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। साथियों इसमें हम बात करेंगे कि प्रॉपर्टीज ऑफ मेडिसिन, क्या क्या इसका कंपोजिशन है जो मिला है
बर्ज ए गौजवान इसके अंदर मिला है, गुले गौजवान इसके अंदर साथियों मिला है, एंड अब रेशम मुस्कराज इसके अंदर मिला है, तुखमी खतमी इसके अंदर है, बनफसा इसमें मिला है, तुखमी खतान मिला है, एंड बदार बोया इसके अंदर है, एंड गुले गाफिस इसके अंदर साथियों मिला है, एंड साथ ही साथ बेक सौसन इसके अंदर मिला है, एंड अपसंतीन रूमी इसके अंदर मिला है, एंड बेहदाना इसके अंदर मिला है, एंड बद्यान इसके अंदर मिला है, और सीतराज हिंदी इसके अंदर मिला है साथियों। तो बहुत ही कंपोजिशन वाली दवा है। अजवाइन देसी इसके अंदर मिला है, एंड जिंजर फ्रेश, और साथ में इसके जो है शक्कर का जो है मिश्रण किया गया है, उसके द्वारा बनाई हुई यूनानी दवा है। बहुत ही लाभकारी और उपयोगी दवा है साथियों। किसी तरह की अगर क्वेरी होती है तो आप हमें ज़रूर कमेंट करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और जो है कोई क्वेरी होती है आप कमेंट करेंगे, हम ज़रूर उसका आंसर देंगे साथियों। इसी के साथ विराम देते हैं साथियों, नमस्कार।